अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये एक 22 इंच का एलईडी आया है चाइना का, जिसका चैनल का प्रॉब्लम है। तो इसको केबल लगा के चेक करते हैं। तो हमने केबल लगा ली है, इसको ऑन कर लेते हैं। अब इसकी ट्यून कर लेते हैं, देखते हैं कि इसका क्या प्रॉब्लम है। तो सर्चिंग पे हमने लगा लिया है इसको, ये देखें, लेकिन इसमें चैनल कोई भी नहीं आ रहा। इसमें चैनल का प्रॉब्लम है, सिग्नल आईसी का इशू आ रहा है इसमें। तो चैनल प्रॉब्लम है, इसमें सिग्नल का प्रॉब्लम आ रहा है। इसको खोलते हैं और इसका सिग्नल आईसी का फॉल्ट जो है उसको ठीक करते हैं। तो सिग्नल आईसी को सोल्ड करते हैं, इसको खोल लेते हैं। तो हमने इसको खोल लिया है मुकम्मल। इसका कार्ड बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आपको समझ आ सके किस तरीके से काम मुकम्मल करना है और इसमें क्या फॉल्ट था। बेल आइकॉन को जरूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो हम इसकी ग्रिप पे निकाल लेते हैं। ग्रिप पे निकाल के फिर इसको सोल्डिंग का प्रोसेस आपको दिखाते हैं। तो हमने बोर्ड निकाल लिया है, ये देखें, ये इसका सिग्नल आईसी है। तो इसकी सिग्नल आईसी के नीचे जगह बनी हुई होती है थोड़ी सी, उसको खींच लेंगे ऊपर से ताकि सोल्डिंग की जगह बन जाए। और सोल्डिंग की जगह पे हम खींच के उसको सोल्ड कर लेंगे ताकि सोल्डिंग वाली जगह पे जब हम काव्य का इस्तेमाल करें तो आईसी को हीट मिले। तो इसके ऊपर बेरोजा हमने डाल लिया है। बेरोजा डालने के बाद हम नीचे से काव्य लगाएंगे और बेरोजा पिघलने लग जाएगा तो आईसी हमारा सोल्ड होने लग जाएगा। इसको ज्यादा हिलाना नहीं होता, क्योंकि अगर हिलाएंगे तो आईसी जो है वो साइड पे चला जाएगा, फिर लगाने का थोड़ा मसला बनेगा। तो हमने इसको सोल्ड कर लिया है। अब इसकी सफाई कर लेते हैं। पेट्रोल या सीटीसी से आप साफ कर सकते हो इसको। तो हम पेट्रोल से इसको साफ करने लगे हैं। ये हम पेट्रोल से इसको अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। इसको पूरे तरीके से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद इसको हम लगाएंगे। तो दोस्तों, हम इसको वॉश कर लेते हैं मुकम्मल। ये हमारा आईसी सोल्ड हो चुका है मुकम्मल। तो हमने इसको वॉश भी कर लिया है। अब इसकी फिटिंग कर लेते हैं मुकम्मल। ग्रिप पे हम फिर से लगा देंगे जैसे लगी हुई थी और इसको बॉडी में फिट कर लेंगे। तो इसको फिट कर लेते हैं जल्दी से। तो हम बॉडी में इसको फिट कर लेते हैं और आपको दिखाते रहेंगे साथ ही। तो इसके बोल्ट भी लगा लेंगे। ग्रिप पे हमने लगा ली है, इसके बोल्ट लगा देते हैं। जो नट होते हैं वो कस, इसको टाइट कस लेंगे हम ताकि बोर्ड बाहर ना निकले केबल लगाने की वजह से, टेके ना टूट जाए इसकी। तो इसके बोल्ट लगा लेते हैं। बोल्ट लगाने के बाद इसका पैनल लगाएंगे। पैनल लगाने के बाद इसको ऑन करके ट्यून करेंगे और आपको दिखाएंगे। तो हम इसके जल्दी से नट कस लेते हैं। तो हमने बोर्ड लगा लिया है। अब इसका पैनल की जो तारें होती हैं वो लगा लेते हैं लैंप की, और एलवीडीएस केबल भी लगा लेंगे। एलवीडीएस केबल लगा लेते हैं इसमें, फिर इसको फिट कर लेंगे। तो हम इसको फिट कर लेते हैं मुकम्मल। तो हमने फिटिंग कर ली है मुकम्मल। फिटिंग इसकी मुकम्मल हो गई है। अब हम इसको केबल लगाएंगे। केबल लगा के ट्यून करेंगे इसको। तो ऑन कर लेते हैं इसको। तो केबल के भी तार लगा लेते हैं। ये सेट को हमने ऑन कर दिया है। तो अब केबल की तार लगा लेते हैं। यहाँ पे केबल की तार हमने लगा दी है। अब सर्चिंग पे इसको ले जाएंगे। पहले इसको ऑन कर लेते हैं, क्योंकि स्विच जो है वो बोर्ड की वाली जगह से स्पार्किंग में है, इसलिए ये ऑफ हो गई थी। तो सेट को हमने ऑन कर लिया है। इसको ट्यून करते हैं अब। तो ट्यून पे हम इसको लगा लेते हैं। तो आप लोग दोस्तों देख सकते हैं कि ट्यून में अब चैनल आना शुरू हो गए हैं। तो जैसे ही इसकी सर्चिंग पूरी होगी मुकम्मल चैनल आ जाएंगे। ये देखिए, हमारा सेट ओके हो चुका है दोस्तों।
तो आप देख सकते हैं ये सेट ओके हो चुका है। अब इसका कवर लगा लेते हैं। कवर लगा के इसको मुकम्मल ट्यून कर लेते हैं। तो हमने कवर लगा लिया है, इसके बोर्ड भी लगा दिया है, ट्यून पे हमने इसको लगा लिया है। ये मुकम्मल सर्चिंग होने देते हैं। मुकम्मल सर्चिंग के बाद देख लेते हैं कि हमारे चैनल मुकम्मल रिसीव हो रहे हैं कि नहीं। तो हमारे चैनल तकरीबन मुकम्मल रिसीव हो जाएंगे। ये देखिए चैनल बिल्कुल सही तरीके से आ रहे हैं इसके। देखें आप, मुकम्मल चैनल इसके आ रहे हैं अब बिल्कुल ठीक तरीके से। तो आप देख सकते हो दोस्तों, इसकी सिर्फ आईसी की सोल्डिंग की है हमने यार, पूरे तरीके से अच्छे तरीके से उसको सोल्ड कर दिया है। क्योंकि बाज़ जो लोग केबल लगाते हैं, केबल लगाने के बाद इसकी पिन को हिलाते रहते हैं, उसकी वजह से आईसी जो है वो ऊपर निकल आता है, या उसका पेंट एक आधा खुल जाता है, उसकी वजह से ये केबल छोड़ जाती है। तो अक्सर चैनल में ये फॉल्ट आता है। कोई कोई चैनल जो नहीं पकड़ते, कोई कोई मॉडल ऐसे आते हैं जिनका सिग्नल आईसी भी खराब होता है, तो हम सिग्नल आईसी इसी तरह से निकालते हैं और निकालने के बाद और लगा देते हैं, तो हमारा मसला हल हो जाता है। दोस्तों ये जितनी भी एलसीडी हैं सबका इसी तरह से काम होता है, बहुत ही आसानी से। तो बहुत अच्छा तरीके से ये वर्किंग में आ चुका है। इसकी ट्यून मुकम्मल हो गई है दोस्तों। ये देखें ट्यून इसकी मुकम्मल हो गया है। चैनल हमारे मुकम्मल रिसीव हो चुके हैं दोस्तों। सेट बिल्कुल ओके हो चुका है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।